दिवाली आने वाली है और दिवाली में हर किसी के घर ये शक्करपारा ज़रूर से बनती है। तो चलिए आज मैं शेयर करने जा रही हूँ बिल्कुल हलवाई जैसी क्रिस्पी खास्ता मुंह में घुल जाने वाला ये शक्करपारे की रेसिपी, जो कि एक ही बार में बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। फेल होने की कोई चांस नहीं है। इसके लिए वीडियो में मैं बहुत सारी छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जिससे शक्करपारा एकदम परफेक्ट बनेगी। और ये जो टिप्स एंड ट्रिक्स ना सभी लोग आपको नहीं बताएंगे, तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखिए। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो आज का ये शक्करपारे बनाने के लिए यहाँ पे पहले लेंगे एक ब्लेंडिंग जार, और इसमें मैं ले रही हूँ आधा कप शक्कर यानी कि चीनी। तो चीनी आधा कप आज का जो रेसिपी मैं बना रही हूँ उसके लिए परफेक्ट मेज़रमेंट रहेगा। और इसमें हम डालेंगे 3 टेबलस्पून ऑफ सूजी। तो यहाँ पे फाइन रवा मैंने लिया है, आप चाहे तो जो मोटी वाली रवा आता है ना वो भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ आधा टीस्पून सौंफ। सौंफ डालने से ना जो शक्करपारा की टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आपको अगर अच्छा नहीं लगता है तो आप स्किप कर सकते हैं, इसके बदले आप इलायची भी डाल सकते हैं। अभी अच्छे से चीनी, सौंफ और जो रवा है उसको हम पीस लेंगे और फाइन पाउडर बना लेंगे। और यहाँ पे जो शक्कर का फाइन पाउडर रेडी है इसको रखेंगे साइड में, इसको हम यूज़ करेंगे बाद में। अब क्या करेंगे, लेंगे एक बड़ा सा परात और इसमें मैं ले रही हूँ 1 कप मैदा और 1 कप आटा। नॉर्मल गेहूं का आटा लिया है मैंने, जो हम लोग रोटियां वगैरह बनाते हैं वो 1 कप लिया है। आप चाहे तो ये जो शक्करपारा है इसको फुल आटे से या तो फिर फुल मैदे से भी बना सकते हैं, या तो फिर आधा आटा आधा मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं। अब डालेंगे पिंच ऑफ नमक। तो नमक ना पिंच ऑफ डालने से इसका जो टेस्ट है वो बैलेंस होके रहता है। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि आज हम शक्करपारा बना रहे हैं। तो अभी हम डाल देंगे शक्कर यानी कि चीनी, जो हमने पीस करके रखा था, शक्कर सौंफ और रवा को पीस करके रखा था ना वो हम इसमें डाल देंगे। अभी अच्छी तरह से सभी चीज़ों को हाथों से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे लेंगे 1/4 कप घी। तो घी को हमें मेल्ट करके लेना है और गरम घी यूज़ करना है। तो यहाँ पे एक छोटा सा पैन में मैं घी को गरम कर रही हूँ। घी को अच्छी तरह से मेल्ट कर लेंगे और इसमें गरम घी डालेंगे। घी यहाँ पे थोड़ा सा गरम है तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ 4 बड़े चम्मच घी। तो सारी घी यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, 1 चम्मच या फिर 1.5 चम्मच मेरा बच गया था। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है 4 बड़े चम्मच घी यानी कि 4 टेबलस्पून घी। और घी डालने के बाद ना सभी चीज़ों को घी से अच्छे से मिक्स करेंगे, हाथों से मसल के अच्छे से मिक्स करना है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मॉइस्ट मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। और ये स्टेप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये स्टेप करने से ना आपका जो शक्करपारा है बहुत ज़्यादा खास्ता बनेंगे। और अब क्या करेंगे, हाथों में मुट्ठा करके देखेंगे। आप देख सकते हैं जो आटा है ना हाथों में ऐसे मुट्ठा करने से बंधने लगेगा। अब हमारा आटा बिल्कुल रेडी है। अब हम आटा लगा लेते हैं। इसके लिए हम पानी का यूज़ करेंगे, नॉर्मल पानी का यूज़ कर रही हूँ मैं। और ये पानी मैंने लिया है आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने यूज़ किया है। तो थोड़ा थोड़ा करके हम पानी यूज़ करेंगे और इसका एक सख्त सा डो लगा लेंगे। आटा ना बहुत ज़्यादा सख्त नहीं होना चाहिए या फिर बहुत ज़्यादा रोटियां जैसे बनाते हैं ना हम लोग वैसे नरम नहीं होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा नरम आटा आप लगा दोगे फिर क्या होगा, ये तेल में जाते ही बहुत ज़्यादा तेल सोख करने लगेगा और बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा ना, तो इसमें लेयरिंग नहीं आएगी और ये इतना ज़्यादा अच्छा परफेक्ट खास्ता बनेगा नहीं।
तो ना हम पूरी बनाते समय जैसे आटा लगाते हैं ना, सख्त आटा, उससे थोड़ा सा ज़्यादा सख्त होना चाहिए, बहुत ज़्यादा भी ड्राई नहीं करना है। और आटे को हमें मसल कर बहुत देर तक चिकना बिल्कुल भी नहीं करना है। आटे को बस इकट्ठा करना है और थोड़ा सा गूंद लेना है और ये डो बिल्कुल रेडी हो जाएगा। बहुत ज़्यादा इसको गूंदने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आटे को यहाँ पे रेस्ट पे रखेंगे कम से कम 10 से 15 मिनट तक, क्योंकि हमने इसमें सूजी मिलाया है तो सूजी भी थोड़ा सा फूलने लगेगा, तो जो डो है वो और थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। अब क्या करेंगे, 10 से 15 मिनट के बाद थोड़ा सा डो हाथ में लेंगे और इसको ना हम बस राउंड शेप दे देंगे हल्के हाथों से, और इसको ना कोई भी बेस के ऊपर हम लोग बेल लेंगे। तो ऊपर ना बिल्कुल आटा या मैदा छिड़कने की ज़रूरत नहीं है, इसको एज़ इट इज़ हम बेल देंगे। अगर आपका जो आटा है वो चिपक रहा है तो ऊपर से थोड़ा सा आधा आटा या मैदा डस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने बहुत पतला इसको नहीं बेला है, थोड़ा सा थिक रखा है। तो कितना थिक रखा है मैंने आपको दिखा दिया है, बस उतना ही थिक रखना है। और आप इसको बेल लेंगे और चारों साइड से ना इक्वली कट कर लेंगे, ताकि जो रोटी है वो इक्वली मतलब एक स्क्वायर शेप में आ सके और ये ना इक्वली कट हो सके। तो कुछ इस तरह से छोटे छोटे स्क्वायर शेप में मैंने इसको कट कर लिया है, जैसे शक्करपारा होता है तो कुछ इस तरह से हमें कट कर लेना है। तो यहाँ पे और एक मतलब मैं बेल के दिखा रही हूँ, थोड़ा सा बड़ा सा साइज़ का रोटी मैंने बेल लिया है। बस थिकनेस का ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा थिन नहीं करना है, थोड़ा सा थिक करना है। चारों साइड से इक्वली कट कर लेंगे और फिर कोई पिज़्ज़ा कटर या नाइफ़ के मदद से ना इसको स्क्वायर शेप में कट कर लेना है। और अब यहाँ पे शक्करपारा जो है बिल्कुल रेडी है, चलिए इसको फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखिए, जब भी आप शक्करपारे को फ्राई करें तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बस लो टू मीडियम होना चाहिए, थोड़ा सा हल्का गर्म होना चाहिए, तभी हम शक्करपारा को ऊपर से डाल देंगे। और इसको ना मतलब एक स्पून के मदद से अलटते पलटते चारों ओर से अच्छे से हल्की आंच में धीरे धीरे इसको फ्राई करेंगे, क्योंकि ये साइज़ में थोड़ा सा मोटा है ना। आप इसको बहुत ज़्यादा मतलब तेज़ आंच में अगर फ्राई कर लोगे तो अंदर से ये अच्छे से पकेंगे नहीं, बिल्कुल कच्चा रह जाएंगे, फिर ये खास्ता नहीं बनेंगे, क्रिस्पी नहीं बनेंगे और ये अच्छा भी नहीं लगेगा। तो हमें हल्के आंचों से धीरे धीरे इसको फ्राई करना है गोल्डन कलर आने तक। और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बहुत सारे शक्करपारे फ्राई कर लिए हैं। जब इसका कलर चेंज हो जाए और ये हल्का गोल्डन कलर आने लगे और आपको लगने लगे कि ये बिल्कुल फ्राई हो गया है, तब हम इसको निकाल देंगे। और आप देख सकते हैं इसमें साइड में बहुत सारे क्रैक्स आ चुके हैं। तो मैं आपको बताऊंगी अभी तो ये क्रैक्स क्यों आते हैं, किस लिए आते हैं, क्रैक्स आना अच्छा है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे शक्करपारे बिल्कुल रेडी है हमारे। तो अगर कोई आपको शक्करपारा का रेसिपी बता रहा है और शक्करपारे में साइड्स में क्रैक्स नहीं आया है तो आप बिल्कुल बिलीव मत कीजिएगा, वो शक्करपारे बिल्कुल भी क्रिस्पी खास्ता नहीं बने होंगे। तो कुछ इस तरह से साइड्स में आप देख सकते हैं बहुत सारे क्रैक्स आए हैं, बहुत सारे लेयर्स दिख रहे हैं आपको। तो कुछ इस तरह से अगर शक्करपारे हो रहे हैं तो ये परफेक्ट शक्करपारे की निशानी है। तो आपका जो शक्करपारा है परफेक्ट क्रिस्पी खास्ता मुंह में घुल जाने वाला बन करके तैयार होगी, बिल्कुल हलवाई जैसी। अगर ऐसे नहीं बन रहे हैं तो जो शक्करपारा है वो बिल्कुल अच्छा नहीं बने हैं। तो ये शक्करपारा ना बिल्कुल रेडी है, इसको ठंडा कर लीजिए। कोई भी एयर टाइट कंटेनर में इसको भर के आप 2 से 3 महीने इनको स्टोर करके रख सकते हैं अगर बच जाए तो इस दिवाली में अभी से आप तैयारी शुरू कर लीजिए और ये शक्करपारे की रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। वैसे भी कोई भी दिन आप इसको बना सकते हैं, पर दिवाली आ रही है ना तो थोड़ा सा स्पेशल बनना चाहिए। तो ज़रूर से बनाइए, खुद भी खाइए, फ्रेंड्स लोगों को खिलाइए। और आज का ये मेरा रेसिपी आप सबको कैसा लगा मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आज का ये रेसिपी अगर आप सबको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हैव ए नाइस डे।